यहाँ तो ज़्यादा ये है ना, और आपका एटलस एक्सिस ये पूरा जा रहा है इधर, कम नहीं जा रहा, थोड़ा सा जा रहा है, इसमें ज़्यादा जा रहा है ये वाला। ये देखो यहाँ भी गड़बड़ा गया, देखिए ये क्या कर रहा है, हिल रहा। ढीला छोड़ो इसको, कुछ मत करना था, आप ढीला छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, बस छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, पूरा स्टिफ हो गया, लंबा सांस लो, छोड़ो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो। लंबा सांस लो, छोड़ो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, छोड़ो, ढीला छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लो, बस, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, कितना है? कैसा लग रहा है? बहुत रिलैक्स फील हो रहा है। देखो चल के कमर में, गर्दन में पूरा एकदम हल्का हल्का लग रहा है और बहुत दर्द आया तो अभी उस समय? ठीक है। उस टाइम पूरा स्पाइनल कॉर्ड और पूरा पीठ दर्द दे रहा था। अभी ठीक है? अभी ठीक है।